ढीला थोड़ा मान लूज जरूर रखना, पकड़ नहीं है कि पकड़े शरीर लूज रखना, बस लूज बस। आप मुड़वा रहे हाथ करें, आप अपन मुड़वा रहे हाथ करें, बहुत मुश्किल और नजदीक में सुस्त हो गई नहीं देखिए पकड़ा थोड़ा सा और नजदीक हो, और नजदीक मुड़ दिया, हाँ दूर रखा, एक पैर मोड़ा, लूज शरीर लूज, एक छोड़ा ढीला कर, ढीला ढीला छोड़ा, थोड़ा उठ के देखो, उठ के देखो, काम हो बताओ आपको, कुछ हल्का लगा था कि इससे हल्का चीज जो नहीं चल रहा हल्का दर्द है। हाँ दर्द ना दर्द ना दर्द ना दर्द हमेशा ना हो। हाँ हाँ जैसे दर्द हम देखा साइकिल चलाई कहीं वहाँ से फिर कुछ ना दर्द हाँ जैसे चालू में करे तो बाद ज़्यादा दर्द अच्छा, अच्छा। जैसे हम सीढ़ियाँ पार पर चढ़ी लो उतरी लो उसके बाद कभी भी कभी ज़्यादा दर्द होगा कभी कम होगा। अच्छा नाटिया पर और रहेगी बराबर रहेगी, हड्डी जड्डी में ज़्यादा ना दर्द खाली भी ज़्यादा दर्द नहीं होता। झंझनाहट रहेगी, झंझनाहट हो रहा है। कब रहेगी, कभी कभी ज़्यादा दर्द हाँ। होता है। जैसे जब काम कर तो ना दिक्कत है, हाँ जैसे अगर सूत्र बैठे हुए तो दिक्कत है। अच्छा जैसे ज़्यादा दिन बैठ जाओ हाँ सुन नहीं पैर सुन दे वो L5 के यहाँ से नस दबा जाता है, आप जाके एक्सरे करा लें वहीं से दबा, ये यहाँ से नीचे से ये धीरे कौन पैर में यही हमकी दिक्कत यही वाला ना ऐसे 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 से अब यही जिससे बस इतनी दिक्कत क्या हो रही इतना ज़्यादा तो ढीला कर रहा है, लेटा है ढीला कर काट रहा हूँ जैसे यहाँ प्यास